एलजी के वॉशिंग मशीन पर आए हैं। एलजी देखिए इसमें क्लच असेंबली चेंज कर रहे हैं और इसके अंदर देखिए कितनी मिट्टी है। ये इसका टप है। सब ये जो ख़राब हो रही है देखिए कितना कूड़ा निकला है इसके अंदर। ये इसका बाकी सामान है और ये मॉडल। और ये इसमें हमने नहीं है सब